हेलो फ्रेंड्स, आई एम सुरेश फॉर टेक्नो सुरेश चैनल। मैं आप लोग को लिए आज नया अनबॉक्सिंग लेके आ रहा हूँ। ट्राइपॉड, बजट ट्राइपॉड जो सबसे सस्ता है, अमेजन पे मिलता है। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उससे जान ले। पहले तो आप चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ये रहा फाइनली ट्राइपॉड, अमेजन से खरीदा हूँ, देख लीजिए। बॉक्स से के अंदर भी दो बॉक्स दिया हुआ है। ये काला वाला पाउच है, क्या क्या दिया हुआ है देखते हैं। ये शायद मोबाइल के लिए दिया हुआ है, देख लीजिए। स्क्रीन वाला दिया हुआ है, मोबाइल इस पे आप कनेक्ट कर सकते हैं। इससे फोल्डिंग करके दिया हुआ है। 1 2, इधर भी एक है, 3, लगभग 1 मीटर या 1.5 मीटर होगा। बहुत अच्छा है। बैकग्राउंड का थोड़ा नॉइज आ रहा है, इसलिए सॉरी फ्रेंड्स। गांव में रहते हैं तो इसलिए आता ही रहता है सब। देख लीजिए कैसा है, छोटा भी कर सकते हैं। बजट में मिलता है 350 रुपया में, नया यूट्यूबर के लिए सही है। देख लीजिए, ऐसे कर देंगे, ये हो गया खड़ा। इसको हैंडल दिया हुआ है, लेबल भी दिया हुआ है। ये लेबल में एडजस्ट, इसमें मोबाइल वाला इस पे लगेगा। इसको पहले साइड करते हैं। मोबाइल वाला यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे मोबाइल वाला लगेगा। कहाँ भी ले सकते हैं आप इसको। छोटा है, कंफर्टेबल है। सोच रहा हूँ बड़ा वाला मंगाने के लिए, मतलब अभी फिलहाल इस पे काम चल जाएगा। अमेजन पे इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां से खरीद सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा ट्राइपॉड आपको कैसा लगा प्लीज मुझे बताइए कमेंट करके, कमेंट सेक्शन पे। और मेरे चैनल को प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब करें। नया हूँ यूट्यूब में, इसलिए थोड़ा बोलने में दिक्कत हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, बाद में हम सुधारेंगे और आपके लिए बड़े बड़े टेक्निकल चीज लेके आएंगे। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए। मेरा चैनल का नाम है टेक्नो सुरेश। सर्च करेंगे टेक्नो सुरेश तो आप लोग को मिल जाएगा मेरे चैनल की। और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, हर वीडियो को आप देख पाएंगे।